نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کا جو ٹاپک ہے ہم نے جو لیا ہے وہ وقت کے حساب سے لیا ہے کیونکہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہ میں کوئی دوسرا ٹاپک لینے والا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لینے والا تھا لیکن یہ ٹاپک ہم نے چینج کر کے دوسرا لے لیا کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ الیکشنس آنے والے ہیں اور اس میں تھوڑا سا مسلمان جو ہیں زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں زیادہ دل پہ لگا لیتے ہیں تو ہم کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ قرآن سیاست یا بادشاہت کے بارے میں کیا کہتا ہے پولیٹکس کے بارے میں کیا کہتا ہے تو اسلام اور پولیٹکس یہ ہے اس کو جاننا بہت ضروری ہے اور خاص کر نوجوان جو اس دور کے امامت کرتے ہیں یعنی لیڈر جسے کہیں گے آگے بڑھانے والے کو کہتے ہیں تو وہ چیزوں کو جاننا چاہیے کہ اسلام آخر پولیٹکس کے بارے میں کیا کہتا ہے سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 246 سے 251 پانچ چھ آیتیں ہیں جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑے تفسیر سے بیان کیا ہے پولیٹکس کے بارے میں اور کس طرح اس کو سنبھالنا چاہیے پر اس سے پہلے اس آیت سے آنے سے پہلے میں سورہ مائدہ کی آیت بتاؤں گا آیت نمبر 20 جو اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ یاد کرو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اپنی قوم سے بنی اسرائیل سے کہ یاد کرو کہ اللہ کا احسان یاد کرو کہ تم میں سے اللہ نے پیغمبر بنائے اور انہی میں سے بادشاہ بنایا اور تمہیں وہ دیا جو تمام عالم کو نہیں دیا تو یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں بادشاہ بنایا یعنی بادشاہت ایک نعمت ہوتی ہے سیاست ایک نعمت ہوتی ہے کسی کو اگر بادشاہت ملی ہے مملوکیت جسے کہتے ہیں ملک پہ حکومت کرنا جسے کہتے ہیں وہ ملی ہے تو وہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ عز و جل کی طرف سے چاہے وہ کسی کو بھی ملے سلیمان علیہ السلام ہم دیکھ لیں داؤد علیہ السلام دیکھ لیں داؤد علیہ السلام کے بیٹے سلیمان علیہ السلام تھے سلیمان علیہ السلام کو وہ بادشاہت ملی جو کسی کو نہیں ملی بلکہ سلیمان علیہ السلام نے یہ دعا بھی کی یا اللہ مجھے وہ بادشاہت دے جو آج تک کسی کو نہیں ملی نہ ملے گی ان کو تو ہوا بھی تابع کر دی تھی جس ڈائریکشن میں وہ چاہتے تھے ہوا کا ڈائریکشن چینج کر دیتے تھے وہاں رکوا دیتے تھے اپنی ناؤ یا اپنی جہاز پانی کی اور جن جناتوں کو بھی اللہ نے ان کے قبضے میں کر رکھا تھا خیر یہ الگ ٹاپک ہے انشاءاللہ میں اسے بیان کروں کبھی تو یہاں پہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بادشاہت ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے فرعون کو بادشاہت ملی تھی اب ہم آتے ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 246 پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یاد کرو موسیٰ علیہ السلام کی بات موسیٰ علیہ السلام جب جا چکے تھے اس دنیا سے تو موسیٰ علیہ السلام کے بعد جو بنی اسرائیل تھی اس کے بعد کی بات ہے اس وقت کے پیغمبر جو مفسرین کہتے ہیں کہ اس وقت کے پیغمبر کا نام شمویل علیہ السلام تھا تو شمویل علیہ السلام کے پاس بنی اسرائیل گئے بنی اسرائیل کے لوگ گئے اور فرمایا کہ آپ ایسا کریے کہ ہمارے میں سے ایک بادشاہ متعین کر دیجئے ایک بنا دیجئے سلیکٹ کر دیجئے تاکہ ہم اللہ کے راستے میں جہاد کریں چونکہ یہ بنی اسرائیل کا ٹریک ریکارڈ بڑا خراب تھا بڑے بدنام تھے کیونکہ اللہ کے ہر موڑ پہ وہ نافرمانی کر رہے تھے تو یہاں پہ وہ کس کے پاس گئے شمویل علیہ السلام کے پاس گئے بنی اسرائیل وہ جو قوم تھی انہوں نے فرمایا کہ آپ ایسا کریے کہ ہم میں سے ایک بادشاہ بنا دیجئے کیونکہ خود وہ ناقص تھے خود وہ برباد تھے لیکن گئے کس کے پاس ایک نبی کے پاس اس وقت کے نبی کے پاس وہ نبی نے فرمایا کہ دیکھو تمہارا ٹریک ریکارڈ تو بڑا خراب ہے ہمیشہ سے تم بدماشیاں کرتے چلے آ رہے ہو اگر اللہ نے اب کوئی جہاد تم پہ فرض کر دیا تم نہیں کرو گے تو انہوں نے کہا نہیں نہیں میں ہم لوگ تو کریں گے ہمیں تو گھر سے بگایا گیا ہمیں تو ذلیل کیا گیا ہم تو ضرور کریں گے اب یہاں سمجھنے کی کوشش کریے کہ اب کیا ہو رہا ہے اب کیا ہو رہا ہے اس وقت کیا ہوتا تھا تو اب کیا ہو رہا ہے کچھ لوگ نبی کے پاس گئے انہوں نے کہا کہ ہماری حمایت کر دیجیے کہ ہمارے میں سے کوئی بادشاہ بن جائے آج بھی یہی ہوتا ہے آج بھی ایگزیکٹلی یہی ہو رہا ہے کچھ لوگ گئے اچھے لوگوں کے پاس خاص طور سے علماء اکرام کے پاس کہا کہ ہماری حمایت کر دیجیے
जबकि बादशाह किसको बनना चाहिए था? नबी को बनना चाहिए था। जब आप बादशाहत की बात आती है तो सबसे पहले इंसान क्या देखता है? इंसान का कैरेक्टर। कैरेक्टर भैया इंसान कैसा है, तब हम इसको बादशाह बनाएंगे। तो यहाँ पे ये एक सीख है, उस वक्त भी ऐसा ही होता था, आज भी ऐसा ही होता है। तो बहरहाल फिर शम्बील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, हम ऐसा करेंगे कि अल्लाह से वही आने दो। और अल्लाह ने फिर तालूत अलैहिस्सलाम, हजरत तालूत को, वो नबी नहीं थे, हजरत तालूत को कहा, हजरत तालूत को मुतय्यन कर दिया कि ये तुम्हारे बादशाह होंगे। फिर ये चीज शम्बील अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से फरमाया कि देखो तालूत है तुम्हारे बादशाह। तो उन्होंने क्या फरमाया बनी इसराइल ने कि तालूत कैसे हो सकता है बादशाह, ये तो हम में से है ही नहीं। दो दो वजह उन्होंने बताई, ये तो हम में से नहीं है, उन्हीं तो गरीब है, गरीब थे तालूत, हजरत तालूत। यानी कि उनको ये परवाह नहीं थी कि हमारा मुल्क की क्या हालत है। उन्होंने ये कहा कि हम में से ये नहीं है, हम में से नहीं है ये, और ये तो गरीब है, तो ये कैसे बादशाहत हो सकती है? बादशाह हम में से होना चाहिए। पर नबी ने फरमाया कि नहीं, ये अल्लाह का फैसला है, ये अल्लाह सुबहानहू व तआला का फैसला है, बादशाह वही रहेंगे। और फिर अल्लाह ने एक मोजज़ा भी दिखलाया कि एक मोजज़ा होगा जो कि मूसा अलैहि सलाम, एक संदूक था, उसमें मूसा अलैहि सलाम, हारून अलैहि सलाम का कुछ चीजें थी, तो वो संदूक तालूत के घर के सामने आ जाएगा तो तुम्हें बादशाहत माननी पड़ेगी। वो खैर ये मानी बनी इसराइल ने, जब फरिश्तों के जरिए से वो संदूक जिसमें हारून अलैहि सलाम और मूसा अलैहि सलाम की चीजें थी, वो चीजें लाकर तालूत के, हजरत तालूत के घर के सामने रख दी, तो बनी इसराइल ने, बनी इसराइल मान के चले ठीक है, अब हजरत तालूत ही हमारे बादशाह होंगे। उसके बाद हजरत तालूत जो एक मामूली आदमी थे, उनको अल्लाह ने इल्म दिया था और जिस्मानी ताकत बहुत दी थी, तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि इनको इल्म हमने दिया है और जिस्मानी ताकत दी है। इल्म जरूरी नहीं है कि फिक्र का इल्म हो, कुरान हदीस का इल्म हो, इल्म यानी कि फौजी, फौज वाला इल्म, मिलिट्री वाला इल्म, बहुत अच्छा इल्म था हजरत तालूत को संभालना, मिलिट्री को संभालना, पूरी फौज को संभालना। तो बहरहाल हजरत तालूत बादशाह बन गए। फिर हजरत तालूत ने फरमाया कि तुम्हें, बनी इसराइल को फरमाया कि तुम्हें अल्लाह आजमाएगा एक नहर के जरिए से, हम तुम्हें ले जा रहे हैं, क्योंकि हजारों की तादाद थी, कुछ मुफस्सरीन के हिसाब से लाखों की तादाद थी उनकी आर्मी, लेकिन हजरत तालूत तो जानते थे कि उनमें से आधे से ज्यादा यानी 90% लोग तो भाग जाएंगे, तो इस वजह से हजरत तालूत ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हें आजमाएगा नहर के जरिए से, तो जिस नहर पे हम जा रहे हैं उसका पानी मत पीना, चाहे जितनी प्यास लग जाए, सिवाय एक चुल्लू के पानी बिल्कुल मत पीना। तो बहरहाल उनको प्यास लगी, शिद्दत की प्यास लगी, और आधे से ज्यादा लोगों ने, मतलब कि कई अक्सरियत ने पानी पी लिया। और फिर तालूत ने कहा, हजरत तालूत ने कहा कि अब तुम हम में से नहीं हो। फिर उसके बाद और लोग कम हुए, और मुफस्सरीन कहते हैं कि 313 बचे, मुफस्सरीन के हिसाब से जो कि जंगे बद्र में जितने लोग थे उतने बचे, 313। और ये लड़ाई लड़ ली किससे थी? जालूत से। जालूत एक जालिम बादशाह था, बहुत ही जालिम बादशाह था जालूत, जिसको अल्लाह ने भी एक नेमत दी थी बादशाह। देखिए यहाँ बहुत बड़ी सीख है, अल्लाह हर एक को नेमत देता है बादशाह की, अच्छे को भी बुरे को भी, तो जालूत को भी अल्लाह ने नेमत दे रखी थी बादशाह की, लेकिन उसकी फौज बहुत बड़ी थी और लड़ने की हिम्मत किसी की नहीं थी। तो जब आमना सामना हुआ और 313 बचे, छट के एकदम छान के जब 313 लोग बचे मुफस्सरीन के हिसाब से, तो जालूत और तालूत, हजरत तालूत का मुकाबला हुआ। हजरत तालूत ने फरमाया कि कौन लड़ेगा इससे, जालूत से, क्योंकि जाहिर सी बात है लहीम शहीम बादशाह था, हर किसी की हिम्मत तो होती नहीं है कि किसी ऐसे जालिम बादशाह के सामने वो अकेले लड़ जाए। तो हजरत तालूत के फौज में से एक नौजवान निकले और उन्होंने कहा कि मैं लड़ूंगा। एक नौजवान, मामूली से एक नौजवान निकले और उन्होंने कहा मैं लड़ूंगा जालूत से, और जालूत को उन्होंने हरा दिया और फतह हासिल हो गई हजरत तालूत की, पूरे बादशाहत फिर उसको, उनको मिल गई। अच्छा ये बताइए, कोई जान बता सकता है कि वो नौजवान कौन थे? कोई वो नौजवान कौन थे? वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम थे। उस वक्त दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत नहीं मिली थी, उस वक्त दाऊद अलैहिस्सलाम एक मामूली फौजी थे उसी में। फिर उसके बाद दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नवाजा दो चीजों से, बादशाहत से नवाजा और नबूवत से नवाजा।
यहाँ पे आप सीखने की बात यह है कि जो बुरे बादशाह आते हैं, जैसे जालूत जैसे बादशाह आ गए, तो यहाँ पे हमें घबराने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ने अगर किसी बादशाह को हमारे सामने लाकर खड़ा किया है, वो जाहिर सी बात है हम लोगों को नागवार गुजरती है, नागवार गुजरती है, पर उसमें अल्लाह का एक मसलहत होती है जिसे प्लान कहते हैं अल्लाह का। एक तरफ जालूत बादशाह था, दूसरी तरफ अल्लाह सुबहाना व तआला ने हजरत तालूत को खड़ा किया, और 313 लोग उस वक्त भी थे और उन्होंने जालूत को हराया। तो ये बहुत बड़ी इबरत है हम लोगों के सामने। आखिरी में मैं इस आयत से बात खत्म करूंगा, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 26, قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ، यानी कि आप कह दीजिए जो मालिक है, जो पूरे जहान का मालिक है, आप कह दीजिए कि अल्लाह जिसे चाहे बादशाहत दे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले। ये बहुत ही जबरदस्त आयत है। यहां अल्लाह की ताकत का अंदाजा आप लगाइए कि अल्लाह ताला कितनी कितनी मजबूती के साथ कह रहा है कि जिसे चाहे वो सल्तनत दे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, और जिसे चाहे वो इज्जत दे, जिसे चाहे वो इज्जत जिल्लत दे। इन्नका अला कुल्ली शयइन कदीर, वो हर चीज पर कादिर है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं है। तो यहां पे हमारा काम जो है हम वो करें, बाकी अल्लाह के ऊपर छोड़ दें, कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह सूरह आल इमरान की आयत है, हसबुनल्लाह व नियमल वकील। हमारा काम क्या है? हमारा काम है सिर्फ वोट देना, बाकी अल्लाह के ऊपर है। ये अल्लाह की मर्जी है कि कोई किसको वो बादशाह बनाए और किसको वो जिससे वो छीन ले, इसमें किसी की गलती नहीं होती, ये अल्लाह की मर्जी होती है। अल्लाह सुबहानहू व तआला किसी का बुरा नहीं चाहता, नाऊज़ु बिल्लाह। ये एक आजमाइश होती है, कोई नागवार चीज अगर हमारे सामने आती है तो उसके पीछे अल्लाह का एक प्लान होता है। उस चीज को हम समझें और उस चीज को हम एतमाद रखें, अकीदा रखें, इसी को अकीदा कहते हैं। अगर आप किसी इस्लामिक स्टडीज में पढ़ने जाइए या फिर मदरसे में पढ़ने जाइए, तो उनको पहले वो कुरान और तफसीर और फिक्र की नॉलेज नहीं देंगे, वो सबसे पहले अकीदा बढ़ाएंगे कि अकीदा क्या चीज होता है। तो हजरत तालूत का अकीदा बड़ा मजबूत था। उन्होंने कहा कि नहीं, हम जानते हैं कि तुम में से अक्सर लोग नाकिस हैं, इसलिए उन्होंने छाटा, अल्लाह ने छाटा उनको। तो अकीदे, बहुत सी चीजें तो अकीदे पे हो जाती हैं। अगर अकीदा हमारा कमजोर है तो काम बिगड़ जाएगा, अगर अकीदा हमारा मजबूत है तो काम हो जाएगा। अकीदे में बहुत सी चीजें डिपेंड करती हैं। हाँ, अपनी अपनी मेहनत करनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि हम बैठे रहें और कुछ ना करें, वो एक अलग चीज है। लेकिन दो चीजें साथ साथ चलती हैं, एक हमारी मेहनत और दूसरी चीज अल्लाह अल्लाह की मसलहत। हम अपनी मेहनत जो जो हमें अल्लाह ने इख्तदार दिया है, जो ताकत दी है अल्लाह ने, उतना हम अपनी मेहनत करें जितना हमें ताकत दी अल्लाह ने। उसके बाद अल्लाह की मर्जी है क्या हमारे सामने रिजल्ट आता है। बहुत सी चीजें हमें नागवार होती है और वो रिजल्ट हमारे सामने आ जाता है, और अगर हमारे हिसाब से रिजल्ट आता है तो बहुत खुश हो जाते हैं, और अगर हमारे हिसाब से रिजल्ट नहीं होता तो हम क्या कहते हैं, यार अल्लाह ने दुआ नहीं कबूल की। ये रवैया बिल्कुल गलत है, ये रवैया सही नहीं है। अल्लाह बेहतर जानता है कि हमें क्या देना है और क्या नहीं देना। अल्लाह बेहतर जानता है कि किसको बादशाहत देनी है हम पे, किसको नहीं बादशाहत देनी। हम जरा एक चीज, हम जरा सोचे इस चीज को कि अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है कि अल्लाह ने हमें ये नवाजा है कि हम वोट दे सकते हैं और किसी को चुन सकते हैं। कितने मुल्क ऐसे हैं जो वो बर्बाद हो चुके हैं, जो वो वोट तक नहीं दे सकते, अपने घरों को छोड़ना पड़ा, लाखों की तादाद में उनके घर बर्बाद हो गए। आप लोग कुछ जानते हैं कि एक घर बनाने में कितने पैसे लगते हैं, कितनी मेहनत लगती है। गैर किसी मुल्क को भी देख लें, सीरिया को देख लें, फिलिस्तीन को देख लें, किसी मुल्क को भी देख ले, एक घर बनाने में कितने पैसे लगते हैं, लाखों रुपए लग जाते हैं, और वहां लाखों की तादाद में मुसलमानों के या गैर मुसलमानों के भी अगर घर बर्बाद हुए हैं, तो हम लोगों को एक हमदर्दी होनी चाहिए। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि हमें एक
नेमत मिली है कि हम बादशाह चुन सकते हैं, ये बहुत बड़ी नेमत है, हमें अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए, इसकी नाशुक्री बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। और अगर वसवसा आए भी शैतान की तरफ से, तो हम ज़रा देखें कि हम अपने नीचे को देखें कि कितने लोग ऐसे हैं जिनको खाने को नसीब नहीं है, कितने लोग हैं, वल्लाही कितने लोग हैं। आप ज़रा देखें, न्यूज़ में देख लें या अखबारों में देख लें, न्यूज़ में बहुत ही चीज़ें वो छुपा ले आते हैं, बताते नहीं हैं, पर पता चल जाता है कहीं ना कहीं से। तो ये बहुत बड़ी नेमत है हम लोगों के लिए। तो हम लोग का काम जो है, हम वो करें और अल्लाह से दुआ मांगे कि जो भी किसी की भी बादशाहत आए, उसमें मुसलमानों को भी फ़ायदा हो, गैर मुसलमानों को भी फ़ायदा हो और पूरे मुल्क को फ़ायदा हो। ये दुआ मांगनी चाहिए हमको, क्योंकि एक अच्छी बादशाहत उसी को कहते हैं जिसमें गैर मुसलमान भी अच्छे से रहे और मुसलमान भी अच्छे से रहें। चाहे वो हज़रत उमर की आप तारीख देख लीजिए, चाहे वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक की आप हिस्ट्री देख लीजिए, उठा के आप देख लीजिए, उस वक्त भी गैर मुसलमान थे, उस वक्त भी यहूदी थे हज़रत उमर के दौर पर। तो उस वक्त भी यहूदी तस्दीक करते थे कि नहीं, ये बादशाहत अच्छी है। तो अल्लाह से सिर्फ हम दुआ करें कि जो भी आए अच्छे आए, और इंशाअल्लाह जो भी होगा अच्छा ही होगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।